लो जी, वी आर बैक विद अनदर व्लॉग। तो यार आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, बेल आइकन दबा दें ताकि कोई भी वीडियो आपसे ना छूट पाए। तो यार आज जो है वो लेने चलते हैं दूसरे बर्ड्स। वो जो बर्ड्स है वो बहुत ही ऐसे समझें दिल के करीब है, वो इस वजह से क्योंकि उस दिन जो मैं लव बर्ड लाया था तब मेरे फादर ने मुझे बोला था कि यार जो है वो कॉकटेल का पेयर लेके आओ, मुझे कॉकटेल का बहुत ही शौक़ है। तो मैंने कहा कि यार चलो ले लेते हैं। मैंने उसी वक्त ग्रुप में पोस्ट लगाई थी। आपको पता है मैं मार्केट से बर्ड्स नहीं लेता, मैं ग्रुप से लेता हूँ। उसी वक्त मैंने ग्रुप से पोस्ट लगाई थी, बंदे आए, उन्होंने अब एक मेरा दोस्त है उसने मेरे को बोला कि यार मेरे पास पेयर पड़ा हुआ है रेडी टू ब्रीड का। मैं उसके साथ जो है वो मैंने कहा ठीक है यार ये मुझे चाहिए, आप मुझे दे दो। उसके साथ जो है वो सौदा मैंने बना दिया था। अब चलते हैं उधर, पहले अपने नीचे देखते हैं, पहले अपने बर्ड्स को देखते हैं, उनको दाना पानी देते हैं, फिर निकलते हैं कॉकटेल लेने के लिए। ये मैं आ गया हूँ अपने बर्ड्स के पास और ये जो हैं यहाँ से मेरे बर्ड्स कुछ ऐसे लग रहे हैं। वो बैठे हैं लबर्ड, ये ऑस्ट्रेलियन, वो डव। चलते हैं अंदर, देखते हैं, इनको दाना पानी देते हैं। डव का यार छोटा बच्चा नज़र नहीं आ रहा, कहाँ पे? यहाँ बैठा हुआ है। दरअसल अभी ये इसलिए उदास है क्योंकि यार मौसम आप देख सकते हैं कैसा हो गया है। मौसम, इस मौसम में आपको पता है डव के लिए ये मौसम सही नहीं है। तो अभी चलते हैं, इनको मेडिकेशन भी देते हैं, दवाइयाँ वगैरह सब देते हैं। खैर जो है इनके लिए थोड़ा मौसम जो है ना वो नुकसानदेह है। यहाँ से कुछ, यहाँ मेरे सारे जो हैं वो तितरों के पड़े हुए पिंजरे। एक ये डोर है। अस्सलाम वालेकुम, सलाम करना चाहिए यार। माशाल्लाह ये सारे मेरे बर्ड्स हैं, अल्हम्दुलिल्लाह फुली हेल्दी एंड एक्टिव हैं। इस मौसम में अल्लाह का करम है। चेक करें आप, यार यही चाहिए बस। ये जो शौकीन बंदा होता है ना उनके लिए समझें ये कोई आम बात नहीं है। इससे बर्ड्स उड़ें, बंदा आए, बर्ड्स अभी जो है वो पूरा मास्टर केज भी भरेंगे। अभी तो ये काफ़ी छोटे बर्ड्स हैं, अभी कॉकटेल आएंगे उनकी भी रौनक लग जाएगी। यार ये जो दाना पानी है ना, मुझे इस चीज़ का एक फ़ायदा है क्योंकि मेरे बाबा को भी शौक़ है। तो मैं अगर नहीं आता तो वो सुबह सुबह आते हैं, इनको दाना पानी दे के चले जाते हैं ऑफिस। तो ये है कि ये मुझे एक बड़ा एडवांटेज है कि अगर मैं कहीं बिज़ी हूँ तो मुझे इनकी टेंशन नहीं होती कि यार इनको दाना कौन देगा, पानी कौन देगा। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बाबा आते हैं सुबह सुबह को, देखते हैं इनका। अब ये डव का अलग दाना पड़ा हुआ है, पानी अलग पड़ा हुआ है, लव बर्ड का अलग पड़ा हुआ है दाना। तो ये अल्लाह का शुक्र है। अभी ये भी 3 साथी हैं, इनके लिए भी दूसरे लेंगे। भाई के पास आ गए हैं जहाँ से हमें कॉकटेल लेने थे। अभी वो भाई आएगा इधर से, आ जाए, देखते हैं, पेयर लेके आएगा, पेयर उठा के चलते हैं मेरे साथ। ये वो जाके नाप करना अगर तुम्हारे पास कपड़ा नहीं बनता क्या? कपड़ा नहीं, Meanwhile. घर जो है वो हम पहुंच गए हैं, बर्ड्स लेके आ गए हैं। ये हमारे बर्ड्स हैं। अभी आपको दिखाता हूं कि कितने बेहतरीन और प्यारे हैं। अभी जाते हैं अंदर, इनको खोलते हैं, फिर आप देखोगे कैसे। एक पीस जो है वो निकल गया है, ये रहा। अब दूसरा जो उसका मेल है वो बॉक्स में उसको बुला रहा है, फीमेल इसकी ये रही यहाँ पे। अब जो है वो मेल देखें, यहाँ ओ ये मेल भी आ गया।
ये भाई पेयर, ये पेयर है भाई। ये जो पेयर है यार, ये तकरीबन रेडी टू ब्रीड पेयर है, इसलिए मैंने उस भाई को बोला है कि यार आप जिसका जो बॉक्स है ना, वो आप बॉक्स भी मुझे दे दो, ताकि उनको बॉक्स का पता हो कि यार इस बॉक्स में हमें जाना है और इसमें हमें ब्रीड करनी है। यार अभी बर्ड्स मैंने जो है वो आज़ाद कर दिए हैं। ऊपर से मौसम भी इतना वीआईपी है, तो उम्मीद यही करता हूँ कि मेरे जो बर्ड्स हैं वो सारे जो हैं वो जल्दी अंडों पर आ जाएंगे। अब देखते हैं, इनके लिए बॉक्स भी लगाएंगे। पर यार ये जो है पारब्लू का और अल्बाइनो का, अब इनका मेरा एक्सपीरियंस ये बोल रहा है कि ये फ़ीमेल है और वो पारब्लू का मेल है। इनका जो है वो डीएनए करवा के फिर ही मैं इनको केज दूंगा, केज के बाद बॉक्स लगाऊंगा। ऐसे इन पे टाइम वेस्ट और मेहनत नहीं करूंगा, क्योंकि डीएनए जो है ना वो ज़रूरी होता है। ऐसे नहीं एक्सपीरियंस मेरा गलत हो, दोनों फीमेल हों दोनों मेल हों, मैं पूरा सीज़न ज़ाया कर दूं कि यार अंडे नहीं दे रहे, तो पहले मेल और फीमेल कंफर्म होना लाजमी है। कॉकटेल जो है वो अभी एक दूसरे के साथ ही लगे पड़े हैं, जहाँ फीमेल जा रही है वहाँ मेल जा रहा है, जहाँ मेल जा रहा है वहाँ फीमेल जा रही है। अभी जब मेरे बाबा आएंगे वो इनको देखेंगे तो वो खुद ही सरप्राइज्ड हो जाएंगे। तो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट कर दें कि हम अब दूसरा नेक्स्ट बर्ड कौन सा लें। अपने बर्ड्स का भी ख्याल रखें, इस मौसम में अपने बर्ड्स की मेडिकेशन ज़रूर भी करें। अल्लाह हाफ़िज़।